मुझसे क्यों इतनी, मैं तो कुरान का दाई हूँ, रसूलुल्लाह का वारिस, सहाबा का सिपाही हूँ। मुझे है कुफर से नफरत, मैं तो हक का फिदाई हूँ, जमाने के हर एक जालिम, हर जाबिर से लड़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أَلَمْ يَعْلَمْ بِأَنَّ اللَّهَ يَرَى। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मेरे दीनी व मिल्ली भाइयों, मोहतरम बुज़ुर्गों, नौजवान साथियों, पर्दानशीन माओ और बहनों, आज रमज़ानुल मुबारक के सबसे कीमती अशरे की दूसरी ताकरात है और जैसा कि मैंने आप सबसे वादा किया था कि इंशाल्लाह आज की इस दूसरी ताकरात रात 11 बजे मैं YouTube चैनल पर आपके सामने लाइव एक अहम मौजू अल्लाह देख रहा है इस मौजू पर आपके सामने ख़िताब करूँगा, मगर शायद YouTube में कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स हैं या ये भी मुमकिन है कि अभी हमारे चैनल को लाइव स्ट्रीमिंग के लिए YouTube ने अप्रूव नहीं किया है। बहुत कोशिशों के बावजूद अभी तक मैं आपके सामने आज का प्रोग्राम लाइव नहीं पेश कर पाया और इसीलिए ये प्रोग्राम आज रिकॉर्ड किया जा रहा है और इंशाल्लाह इसकी रिकॉर्डिंग के फौरन बाद इसको चैनल पर अपलोड किया जाएगा ताकि जल्द से जल्द इंशाल्लाह आपको ये खिताब मिल सके। मौजू जैसा कि आपको मालूम है, अल्लाह देख रहा है। नाज़रीन किराम, हम और आप अल्लाह ताला की मखलूक हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने हमें और आपको एक ख़ास मकसद के लिए पैदा किया है। हमारी तख्लीक बेमकसद नहीं है, हम बग़ैर किसी मकसद के यूं ही नहीं पैदा हो गए। हमारी पैदाइश और हमारे क्रिएशन और हमारी तख्लीक के पीछे एक मकसद है। वो मकसद क्या है? अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह ज़ारियात के अंदर फरमाता है
وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میرے بندو, میں نے سارے کے سارے جنات اور سارے کے سارے انسانوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ لیعبدون کا مطلب ہے لیوحدون, کہ میں نے ساری انسانیت اور سارے جنات کو اپنی توحید کے لیے پیدا کیا ہے. ہماری پیدائش کا مقصد صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اس کی توحید ہے. اور ظاہر سی بات ہے کہ اگر انسان اس مقصد کو نہیں سمجھتا ہے تو پھر انسان کے اور دوسرے جانوروں اور دوسرے مخلوقات کے بیچ میں کیا فرق ہے؟ دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں, کھا رہے ہیں, کما رہے ہیں, زندگی گزار رہے ہیں, ان کی زندگی کا مقصد بس یہی ہے, یاکلوا و یتمتعوا, کھاؤ پیو انجوائے کرو. لیکن یاد رکھیں کہ ایک مومن کی زندگی ایسی نہیں ہوتی. اللہ نے فرمایا قرآن کریم کے 29ویں پارے میں سورہ قیامہ کے اندر, ایحسب الانسان ان یترک سدا الم یک نطفۃ من منی یمنا ثم کان علقۃ فخلق فسوا. اے انسان, کیا تو یہ سمجھتا ہے کہ تجھے بیکار بنایا گیا, بے مقصد بنایا گیا, تیری پیدائش کے پیچھے کوئی مقصد نہیں ہے؟ ایحسب الانسان ان یترک سدا, کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ اسے بیکار بنایا گیا ہے؟ الم یکن نطفۃ من منی یمنا, اے انسان ذرا اپنی تخلیق پر غور کر, ذرا اپنی پیدائش پر غور کر, تو دنیا میں تو نے جنم کیسے لیا؟ تو ایک حقیر پانی کے نطفے سے, ایک حقیر پانی کے قطرے سے تجھے رب العالمین نے بنایا, پھر تو نطفے سے, ثم کان علقۃً, پھر تجھے جمع ہوا خون بنایا, فخلق فسوا, اور پھر جب تو پیدا ہوا, تجھے رب نے پیدا کیا, تو مکمل انسان بن کر کے دنیا میں تو جنم لیتا ہے. فجعل منہ الزوجین الذکر والانثی, نطفہ ایک ہی ہوتا ہے اور پیٹ کے اندر, رحم مادر کے اندر پروسیس بھی ایک ہی ہوتا ہے, مگر جب بچہ دنیا میں جنم لیتا ہے تو کبھی لڑکے کی شکل میں جنم لیتا ہے, کبھی لڑکی کی شکل میں جنم لیتا ہے. فجعل منہ الزوجین الذکر والانثی, میرے بندے تجھے اللہ نے کبھی مرد بنایا, کبھی عورت بنایا, تجھے دو جنسوں میں رب العالمین نے بانٹ دیا. الیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتی, کیا وہ اللہ جو ایک حقیر پانی کے قطرے سے ایک مکمل انسان بنا کر کے تجھے پیدا کر سکتا ہے, کیا وہ اللہ تجھے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہیں کر سکتا؟ اللہ تعالیٰ دعوت غور و فکر دے رہا ہے کہ میرے بندو, تم اپنی زندگی کے مقصد کو پہچانو. تم یہ مت سمجھو کہ تمہاری زندگی کا کوئی مقصد نہیں, تم بیکار پیدا کیے. اور یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم کی روشنی میں عقل مند وہی ہے, جینیس وہی ہے, بدھیمان وہی ہے, کلیور وہی ہے, وائز وہی ہے جو اپنی زندگی کے اس مقصد کو, اس ایم آف لائف کو, اس پرپز آف لائف کو پہچان لے. اللہ نے فرمایا سورہ آل عمران کی آیت نمبر 190 اور 191, 190 اور 191, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب, میرے بندو, اس زمین کے اندر, اس آسمان کی پیدائش کے اندر, رات اور دن کے آنے جانے کے اندر, عقل مندوں کے لیے, ذہین لوگوں کے لیے, ہوشیار لوگوں کے لیے, بدھیمان لوگوں کے لیے بہت ساری نشانیاں ہیں. اے اللہ, تیری نظر میں کون لوگ عقل مند ہیں, تیری نظر میں کون لوگ ہوشیار ہیں, کون لوگ سمجھدار ہیں؟ فرمایا الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم, عقل مند وہ ہیں جو کھڑے ہو کر کے بھی اپنے رب کو یاد کرتے ہیں, بیٹھ کر کے بھی اپنے رب کو یاد کرتے ہیں, لیٹ کر کے بھی اپنے رب کو یاد کرتے ہیں. ویتفکرون فی خلق السماوات والارض, اور زمین و آسمان کی پیدائش پر غور کرتے ہیں, اور جب زمین و آسمان کے اوپر غور کرتے ہیں, اللہ کی کائنات کے اوپر غور کرتے ہیں, تو غور کرنے کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچتے ہیں, ربنا ما خلقت هذا
बातिला। परवरदिगारा तूने ये कायनात बेकार नहीं बनाई है, बेमकसद नहीं बनाई है। सुबहानक फकीना अज़ाबन्नार। परवरदिगारा तू पाक है, हमें तू जहन्नम के अजाब से बचा ले। कायनात की क्रिएशन पर जब एक इंसान गौर करता है तो ऑटोमेटिक उसके ज़ुबान से रब का नाम निकलता है और वो दुआ करता है कि अल्लाह तो हमें जहन्नम के अजाब से बचाए। तो ये सोच जब तक इंसान के अंदर पैदा नहीं होगी कि हमें रब ने बनाया है और रब ने हमारी पैदाइश का एक मकसद तय किया है और हमारी एक एक गतिविधि, हमारी एक एक एक्टिविटी पर उसकी नज़र है, तब तक इंसान बुराई से नहीं बच सकता। आप जानते हैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े कट्टर दुश्मनों में एक दुश्मन था जिसका नाम अबू जहल था। नबी की ज़िंदगी में एक दौर ऐसा भी आया कि अबू जहल सबसे बड़ा दुश्मन था आपका, और इतना बड़ा दुश्मन था उसने कहा कि मैं आपको नमाज नहीं पढ़ने दूंगा, अगर आप नमाज पढ़ेंगे मैं आपकी गर्दन पे पैर रख करके कुचल दूंगा आपको। अस्तग़फिरुल्लाह, नऊज़ुबिल्लाह। किसे कह रहा है? नबी से कह रहा है। अल्लाह ने सूरह अलक के अंदर अबू जहल की शरारत का जिक्र किया। अरअयतल्लज़ी यन्हा अब्दन इज़ा सल्ला। ऐ नबी, क्या आपने उस बदबख्त को नहीं देखा जो अल्लाह के एक बंदे को नमाज पढ़ने से रोक रहा है? अरअयता इनकाना अलल हुदा औ अमर बित्तक्वा। ऐ नबी, को नमाज से रोकने वाले, ऐ अल्लाह के बंदे को नमाज से रोकने वाले, तुझे क्या पता थी, तेरा क्या ख्याल है? मेरा नबी तो नेकी का हुक्म देने के लिए आया है, मेरा नबी तो हिदायत की राह पर लगाने के लिए आया है। और आगे अल्लाह ने फरमाया, अलम यालम बि अन्नल्लाह यरा। ऐ नबी, को नमाज से रोकने की धमकी देने वाले, ऐ नबी, को नमाज से रुक जाने का हुक्म देने वाले, ऐ नबी, को नमाज से रोकने वाले, क्या तुझे मालूम नहीं? बे अन्नल्लाह यरा, कि तेरे रब की तेरे ऊपर पूरी पूरी नज़र है, तेरा रब तेरी एक एक एक्टिविटी को देख रहा है। अलम यालम बि अन्नल्लाह यरा, क्या तुझे मालूम नहीं कि तेरा रब तुझे देख रहा है? तो ये जो जज्बा है, ये जो सोच है कि अल्लाह देख रहा है, ये सोच इंसान के अंदर जितनी प्रमोट होगी, जितनी प्रोग्रेस होगी इस सोच के अंदर, इंसान उतना ही गुनाहों से बचेगा। और जानते हैं, ये जो सोच है ना कि अल्लाह देख रहा है, ये सोच अगर इंसान के अंदर पैदा हो जाए तो इसका सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि इंसान गलत काम के करीब नहीं जाता, गुनाहों के करीब नहीं जाता। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस अपने कानों के ज़रिए अपने दिल तक उतारिए, सही मुस्लिम किताबुल ईमान की रवायत है, हदीस नंबर 205। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह का एक बंदा होता है, गलत काम करने का इरादा करता है, अल्लाह अपने फरिश्तों से कहता है रुक जाओ, अभी इसका गुनाह लिखना नहीं, अभी इसके ऊपर नज़र रखो, अगर ये गुनाह कर दे तब इसके नामे आमाल में गुना देखो। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, कालतिल मलाइकतु, फरिश्ते अल्लाह की बारगाह में कहते हैं, रब्बी ज़ाका अब्दुका युरीदु अन यअमल सय्यअतन। परवरदिगारा, तेरा फला बंदा है जो गुनाह का इरादा करना चाहता है, गलत काम का इरादा करना चाहता है। फ़काल उरकुबूहु, अल्लाह कहता है मेरे फरिश्तों उसके ऊपर नज़र रखो। फ़इन अमिलहा फ़क्तुबूहा लहू, अगर मेरा बंदा नेक अमल, अगर वो गलत काम, वो गलत अमल कर डालता है तो उसके नाम आमाल में एक गुना तुम लिख देना। फ़क्तुबूहा लहू बिमिस्लिहा, और वह इन तरह कहा, और अगर मेरा बंदा गुनाह का इरादा करने के बाद, गुनाह की नियत करने के बाद गुनाह से बच जाए, गुनाह न करे, गलत काम न करे, फ़क्तुबूहा लहू हसनतन, तो ऐ मेरे फरिश्तों तुम मेरे बंदे के नाम आमाल में एक नेकी लिख देना। अल्लाहु अकबर। बंदा क्या करने जा रहा है? गुनाह करने जा रहा है, चोरी करने जा रहा है, जना करने जा रहा है, किसी का हक मारने जा रहा है, कोई भी गलत काम करने जा रहा है, लेकिन वो बच गया, इरादा करके बाज आ गया, वापस हो गया, तौबा कर ली उसने, नहीं किया उसने। अब अल्लाह क्या कह रहा है? उसने गुनाह नहीं किया तो एक नेकी लिख दो। क्यों? फ इन्नहू तरकहा मिन जर्राया,
मेरे बंदे ने अगर उस गुनाह को इरादा करने के बाद अगर तर्क किया है, सोचने के बाद और इरादा करने के बाद अगर मेरे बंदे ने उस गुनाह को नहीं किया है, तो ऐ मेरे फरिश्तों, उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ मेरा डर था, मेरा तकवा था, मेरा डर और मेरा खौफ था जिसने उसको वो गुनाह करने नहीं दिया, इसलिए उसके नामे आमाल में एक नेकी लिख दो। ये फ़ायदा होता है, अल्लाह देख रहा है, इस सोच का, इस मेंटालिटी का, इस ज़हनियत का कि आदमी गुनाहों से बाज आता है। और जानते हैं, हम लोग नमाज़ पढ़ते हैं, बहुत सारे लोगों को शिकायत रहती है कि नमाज़ में तवज्जो इधर उधर जा रही है, या नमाज़ में खुशू और खुजू नहीं पैदा हो रहा है, नमाज में हम कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं। आइए मैं आपको इलाज बताता हूँ। नमाज में कंसंट्रेट कैसे करेंगे आप? जब आप नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो तो ये तसव्वुर करो, हम किसकी बारगाह में खड़े हैं, किसकी इबादत करने के लिए खड़े, कौन, किसको हम किसके आगे सजदा करने जा रहे हैं, किसकी सुबहान रब्बी अल अजीम कह के किसकी अजमत का ऐलान कर रहे हैं, सुबहान रब्बी अल आला कह के किसकी बुलंदी का इकरार कर रहे हैं, दुआए सना पढ़कर किसकी तारीफ कर रहे हैं, सूरह फातिहा पढ़ करके किसकी हमदो सना बयान कर रहे हैं, अत्तहियात पढ़ करके किसकी तौहीद का ऐलान कर रहे हैं। ये पूरी नमाज आप पढ़ते जाइए और ये तसव्वुर करते जाइए कि आप अल्लाह को देख रहे हैं। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, आपसे पूछा गया एहसान किसको कहते हैं, शरीयत में लफ्ज़ एहसान बहुत आया है, कुरान में अल्लाह ने बार बार कहा इन्नल्लाह युहिब्बुल मोहसिनीन, अल्लाह एहसान करने वालों को पसंद करता है। एहसान का एक मतलब तो हम और आप समझते हैं कि भाई किसी के साथ भलाई करना, नेकी करना, किसी के साथ अच्छा सलूक करना, दैट इज़ कॉल्ड एहसान, इसका नाम एहसान है। मगर शरीयत में एहसान की जो टर्म है इसका एक और मतलब है, वो मतलब अल्लाह के नबी ने सही मुस्लिम की हदीस में बयान फरमाया। आपने फरमाया अंताबुदल्लाह का अन्नक तराह, एहसान ये है कि तुम अल्लाह की इबादत इस तरीके से करो जैसे तुम अल्लाह को देख रहे हो। फइल्लम तकुन तरा, और अगर तुम्हारे ज़हन और दिमाग में ये तसव्वुर पैदा ना हो पाए, ये ख्याल पैदा ना हो पाए कि तुम अल्लाह को देख रहे हो, फइन्नहु यराक, तो कम से कम ये ख्याल अपने दिमाग में लाओ कि अल्लाह हमें देख रहा है। ये ख्याल आएगा तो फिर नमाज में कटौती नहीं होगी, नमाज में चोरी नहीं होगी। जानते हैं नमाज में भी चोरी होती है। आप पूछेंगे ये कौन सी नई बात आ गई, हदीस के अंदर इसका जिक्र है, मुस्नद अहमद की रिवायत है, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इन अस्वा अन्नास सरकतन अल्लजी यसरिकु फी सलातिही, सबसे बड़ा चोर वो है, सबसे बड़ा चोर वो है जो नमाज के अंदर चोरी करता है। सहाबा ने पूछा अल्लाह के नबी फकैफ यसरिकु फी सलाती, नमाज में कैसे चोरी करता है? आपने फरमाया ला युतिम्मु रुकूअहु वला सुजूदहु, रुकू बराबर नहीं करता, सजदा बराबर नहीं करता, नमाज में चार ठोंगे मार करके निकल जाता है, जल्दीबाजी वाली नमाज पढ़ता है, मुनाफिकों की तरह बोझ उतारने वाली नमाज पढ़ता है, ये वही है जो नमाज का चोर है। तो नमाज की चोरी से आपको बचाने वाली अगर कोई चीज है तो बस यही चीज है, अल्लाह देख रहा है। और ये जो सोच है ना, कभी कभी आपने देखा होगा बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स में, एयरपोर्ट पर, रेलवे स्टेशन पर, और अब तो बड़े बड़े लोग भी अपने घरों के अंदर भी कैमरे लगाए रहते हैं और लिखा भी रहता है कहीं कहीं, यू आर अंडर सर्विलेंस, आप कैमरे की नज़र में हैं, होशियार, कैमरा, कैमरे की खुफिया नज़र आपके ऊपर है। जाहिर है कि ये जो कैमरे हैं इंसान के बनाए हुए कैमरे, ये इंसानी सिस्टम है, कभी कभी फेल भी हो सकता है और होता है फेल, कभी साहब पता लगा कैमरे ने रिकॉर्ड ही नहीं किया, कैमरा ख़राब हो गया, कभी ऐसा हुआ कैमरे ने रिकॉर्ड किया लेकिन जो उसका स्टोरेज सिस्टम है वो फेल हो गया, उसको रिकॉर्ड नहीं कर पाया, कभी कभी ऐसा हुआ कहीं से वायर कट हो गया, कभी कैमरे के की जो लाइट है वो फेल हो गई, सारे मसाइल होते हैं। मगर एक कैमरा है जो अल्लाह तबारक व ताला ने हमारे और आपके ऊपर लगाया और उस कैमरे में कभी डर नहीं कि फेल्योर है, कभी लाइट कट होने का डर नहीं, कभी वायर कट होने का डर नहीं, कभी स्टोरेज फेल होने का डर नहीं, वो कैमरा 24/7 ऑन है। कौन सा कैमरा है वो? وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ, मेरे बंदो
तुम्हारी एक एक गतिविधि को, एक एक हरकत को, एक एक अमल को रिकॉर्ड करने के लिए हमारे किरामन कातिबीन तुम्हारे ऊपर मुतायन हैं और एक एक अमल को तुम्हारे नोट कर रहे हैं। वो कोई चूक नहीं करते, कोई गलती नहीं करते। दुनिया का कैमरा कभी कभी ऐसा होता है, तस्वीर तो रिकॉर्ड कर रहा है, आवाज़ को रिकॉर्ड नहीं कर पा रहा है, लेकिन अल्लाह का कैमरा हमारी एक एक आवाज को भी रिकॉर्ड कर रहा है। फरमाया, मा यल्फिदु मिन कौलिन इल्ला लदैहि रकीबुन अतीद। मेरे बंदे, तेरी जुबान से एक लफ्ज भी निकलता है, एक वर्ड भी तू अपनी जुबान से निकालता है, मेरा फरिश्ता उसको नोट कर रहा है, रिकॉर्ड कर रहा है। गाली निकली तो भी रिकॉर्ड हुआ, दुआ निकली तब भी रिकॉर्ड हुआ, गंदी बात निकली तो भी रिकॉर्ड हुआ, अच्छी बात निकली तो भी रिकॉर्ड हुआ, बातें रिकॉर्ड हो रही। और दुनिया का कैमरा जितना भी टॉप का हो, तस्वीर रिकॉर्ड करेगा, आवाज रिकॉर्ड करेगा, फीलिंग्स को तो रिकॉर्ड नहीं कर पाएगा। आपके घर में एक आदमी आया है, चोरी के इरादे से आया है, लेकिन बन करके मेहमान आया है, तो कैमरा ये तो नहीं देख पाएगा कि उसके जहन में क्या चल रहा है, उसके दिमाग में क्या चल रहा है, लेकिन अल्लाह का कैमरा दिल के अहवाल को भी जानता है। अलीमुन बिज़ाति सुदूर, वो सीनों के अंदर के हालात को भी जानता है। यालमु खाइनतल आयुन वमा तुख्फिस सुदूर, मेरा रब तो वो है जो आंखों की चोरी को भी जानता है और जो सीनों के छिपे हुए राज को भी जानता है, जो दिल के अंदर चलने वाली फीलिंग्स और एहसास और थॉट्स और थिंकिंग्स को भी जानता है। अल्लाह अकबर। उस कैमरे से हम और आप बेखबर बने, दुनिया के कैमरे से डरते हैं, दुनिया के कैमरे की वजह से गलत काम से बाज आ जाते हैं, रब के कैमरे से हम कभी नहीं डरते। अल्लाह अकबर। हाय कितने नादान हैं हम, अफसोस कितने नादान हैं। उस कैमरे का अगर एहसास हमें पैदा हो जाए हमारे दिलों के अंदर, मेरे भाइयों, अल्लाह की कसम हमारा नौजवान पाक दामन बन जाए, जिना के वाकयात बंद हो जाए, बदकारी के वाकयात बंद हो जाए। ज़रा याद कीजिए हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या, कुरान के अंदर अल्लाह ने कुरान करीम के 12वें और 13वें पारे के अंदर बयान किया, ज़रा कभी उसको खोल करके देखिए। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जिस औरत के घर में रहते हैं, वही औरत अज़ीज़ मिस्र की बीवी, जिसका नाम बहुत सारे लोगों ने ज़ुलैखा लिखा, हालांकि किसी सही रिवायत से उस औरत का नाम साबित नहीं, ज़ुलैखा, चलो वही नाम मान लेते हैं, किसी मोतबर रिवायत में नाम तो नहीं आया है। बहरहाल अज़ीज़ मिस्र की बीवी थी और बड़ी खूबसूरत थी वो। उस औरत ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के साथ गलत काम करने का इरादा किया। अब एक बात तो ये थी कि उसने गलत काम करने का इरादा किया और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उसके जाल में नहीं फंसे, बात ख़त्म हो गई। मगर कुरान मजीद ने इस वाक्य को बड़ी अहमियत दी है और इस वाक्य के पूरे बैकग्राउंड को अल्लाह ताला ने बयान किया है। ये काबिले गौर बात है, अल्लाह ने क्यों बयान किया। अल्लाह ताला चाहता तो सिंपली बयान कर देता, भाई उस औरत ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को फंसाने की कोशिश की लेकिन वो बच गए, लेकिन अल्लाह ने पूरा कॉन्टेक्स्ट और पूरा बैकग्राउंड बयान किया है। وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَن نَّفْسِهِ وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ وَقَالَتْ هَيْتَ لَكَ। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उस औरत ने जिसके घर में वो रहा करते थे, जिसके शौहर ने हज़रत यूसुफ़ को अपने घर में पनाह दी थी, उसी औरत ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को फांसने की कोशिश की। वगल्लकतिल अबवाब, और उस औरत ने घर के सारे दरवाजे बंद कर लिए। अल्लाह ने दरवाज़ा नहीं कहा है कि चलो भाई मेन गेट बंद हो गया, अल्लाह ने बाब नहीं कहा, अल्लाह ने अबवाब कहा, ये बाप की प्लूरल है, जितने दरवाजे थे सब बंद, खिड़कियाँ, रोशनदान। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम जवान खूबसूरत एक खूबसूरत औरत के साथ उस घर में तन्हा है, और फिर कोई ऐसा नहीं कि यूसुफ उस घर के लिए नए हैं, उसी घर में रहते हैं, कोई शक करने वाला नहीं है। और फिर औरत खुद बुला रही है, वकालत हई तलक, और कहती है कि ऐ यूसुफ मेरे पास आ जाओ, मेरे प्यारे साथियों, मेरे नौजवान भाइयों, ज़रा इस सिचुएशन की खतरनाकी का अंदाज़ा लगाओ, कितनी ख़तरनाक सिचुएशन है, कितनी क्रिटिकल सिचुएशन है।
यूसुफ जवान, औरत जवान, यूसुफ खूबसूरत, औरत खूबसूरत, कोई शक करने वाला नहीं, किसी कैमरे का डर नहीं, किसी की रिकॉर्डिंग का डर नहीं, किसी की पकड़ का डर नहीं। और औरत खुद दावत गुना दे रही है, औरत खुद बुला रही है, मगर यूसुफ अलैहिस्सलाम के सीने में ये एहसास मौजूद था कि कोई देखे या ना देखे अल्लाह देख रहा है। قال معاذ الله, यूसुफ अलैहिस्सलाम कहते हैं अल्लाह की पनाह, अल्लाह की पनाह, इन्नहु रब्बी अहसन मसवाय इन्नहु ला युफलिहु ज़ालिमून, मेरे रब ने तेरे घर में मुझे ठिकाना दिया, तेरे घर में मेरे दाना पानी का इंतजाम हुआ, तेरे घर में मेरे जीने का सामान हुआ, और मैं तेरे ही साथ इतना गलत काम करूं, इतना बड़ा जुल्म और इतनी बड़ी ज्यादती और इतना बड़ा गुनाह करके मैं कभी कामयाब नहीं हो सकता। भाई ज़िना तो हमेशा हर सिचुएशन में हराम है, मगर ये तो गुनाह दर गुनाह है, और बहुत बड़ी बात है कि आप अब जिसने आपके साथ एहसान किया हो आप उसके साथ एहसान फरामोशी करें। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने एक जुमले में इन्नहु ला युफलिहु ज़ालिमून, ऐसा जुल्म करके मैं कभी कामयाब नहीं हो सकता, अल्लाह ने उनको बचा लिया। क्यों बचाया? हम कह देंगे वो पैगंबर थे, नबी थे। जी नहीं, वो नबी थे, अल्लाह ने इसलिए भी बचाया, और इसलिए भी बचाया क्योंकि उनके सीने में ये डर था कि अल्लाह देख रहा है, और यही डर था बनी इसराइल के उस नौजवान के अंदर, जिसका वाकया बयान करते हुए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तीन लोग जब गार में फंस गए और चट्टान ने गार के दहाने को ला करके बंद कर दिया, और तीनों बेचारे गार के अंदर फंस गए, और तीनों ने अपने अपने नेक अमल का वास्ता दे करके अल्लाह से दुआ मांगी, तो उन तीनों में से एक नौजवान ने यह भी दुआ की थी, अय अल्लाह मेरी एक चचाजाद बहन थी, मैं उससे बहुत मोहब्बत करता था, दुनिया में एक मर्द किसी औरत से जितनी मोहब्बत कर सकता है मैं उतनी मोहब्बत उससे करता था। और यहाँ मैं कह सकता हूँ कि यहाँ मोहब्बत का तर्जमा अगर हम इश्क से करें तो चलेगा, क्योंकि वो इश्क ही करता था, उसका असल मकसद जिस्मानी तलज्जुज और जिस्मानी लज्जत हासिल करना था, उस औरत को, उस लड़की को पाना चाहता था, काय अल्लाह मैं उस लड़की को हासिल करना चाहता था। कहत साली का ज़माना आया, पूरे शहर में लोग भूखे प्यासे अनाज के एक एक दाने को तरसने लगे, मेरी वो चचाजात बहन, मेरे चचा की वो लड़की मेरे पास आती है और मुझसे मदद का मुतालबा करती है, मुझसे मदद मांगती है, मुझे बेहतरीन मौका मिलता है कि चलो अब तो इसकी बरसों की जो मेरी ख्वाहिश थी, जो हवस थी, उसको पूरा करने का टाइम मिल गया। कहता मैंने सौदा किया उससे कि मैं तुझे 120 दीनार दूंगा, 120 सोने के सिक्के दूंगा, मगर शर्त यह है तुझे अपना जिस्म मेरे हवाले करना पड़ेगा, अपनी इज्जत का सौदा करना पड़ेगा। मजबूर थी वो, मुमकिन है उसके घर में छोटे छोटे बच्चे प्यासे, भूखे प्यासे मर रहे होंगे, मुमकिन है, हदीस में जिक्र नहीं है, एक इम्कान है, हालात खराब थे, कहत साली का दौर था। उस बेचारी लड़की ने हालात की इस संगीनी को देखते हुए अपनी इज्जत का सौदा करने पर वो तैयार हुई, और ये कहता है कि मैंने उसके साथ मुकम्मल इरादा कर लिया कि अब मैं गलत काम करूँगा। लेकिन ऐन वक्त पर, इसके पहले कि मैं उस औरत के साथ कोई गलत काम करता, ऐन वक्त पर उस औरत की ज़ुबान से एक जुमला निकला, उसने कहा या अब्दुल्लाह इत्तकिल्लाह वला तफ़ज़ल ख़ातम इल्ला बिहक़िही, उसने कहा है मेरे चचा के बेटे अल्लाह से डर, और जिस चीज़ का तुझे हक हासिल नहीं उस चीज़ को इस्तेमाल करने की कोशिश न कर, मैं हराम हूँ तेरे लिए, मैं तेरे निकाह में नहीं हूँ, मैं तेरी बीवी नहीं हूँ, तू मेरे साथ ये गलत हरकत न कर, इत्तकिल्ला तू अल्लाह से डर। अय अल्लाह तेरा नाम उस लड़की ने जो उस वक्त लिया, मेरे दिल की दुनिया बदल गई, मैं गुनाह से बाज आ गया, मैंने वो 120 दीनार भी उसको दे दिए, मैंने उसको छोड़ दिया और आइंदा कभी उस गलत काम के करीब नहीं गया। अय अल्लाह अगर ये अमल मैंने तेरी रज़ा के लिए किया है तो तू हमारी इस मुसीबत को दूर कर दे। सही बुखारी के अल्फाज हैं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि उसकी दुआ के बाद चट्टान हट गई, और तीनों ने जब दुआ कर ली चट्टान पूरी तरीके से हट गई और तीनों गार से निकल आए।
बताना मकसूद ये है मेरे भाइयों कि ये जो एहसास है कि अल्लाह देख रहा है, ये इंसान को पाकदामनी भी अता करता है, इंसान को बदकारी और गलत काम से और ज़िना से भी ये एहसास बचाता है। और जानते हैं, अल्लाह के डर से बेनियाज हो जाना और लापरवाह हो जाना कि अल्लाह देख रहा है तब भी हम गलत काम करेंगे, ये एहसास मोमिन का नहीं होता, ये मुनाफिक का होता है। अल्लाह ने फरमाया सूरह निसा की आयत नंबर 107 के अंदर, यस्तगफून मिनन्नास वला यस्तगफून मिनल्लाह, ये लोगों से तो डरते हैं लेकिन अल्लाह से नहीं डरते। वहुवा माअहुम इज युबय्यितून मा ला यरदा मिनल कौल, जब ये नबी के खिलाफ और मुसलमानों के खिलाफ प्लानिंग करते रहते हैं, साजिशें करते रहते हैं, बातें करते रहते हैं, तो अल्लाह उनके साथ होता है। वहुवा माअहुम, अल्लाह की पूरी नज़र उनके ऊपर होती है, लेकिन अफसोस की बात है लोगों से तो डरते हैं लेकिन अल्लाह से नहीं डरते। अल्लाह के डर से बेखौफ हो जाना ये मोमिन का काम नहीं हो सकता, ये मुनाफिक का काम। और एक बात और याद रखिए मेरे भाई, कि ये एहसास जब इंसान के अंदर से खत्म हो जाता है ना कि अल्लाह देख रहा है, तो सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक, इसका जो सबसे बड़ा नुकसान है, वो जानते हैं क्या है? इंसान पब्लिकली तो गुनाहों से बचता है, लोगों के सामने बचता है, मगर इन प्राइवेट, अकेले में, तन्हाई में वो गुनाहों से नहीं बचता। उसकी तन्हाइयाँ गुनाहों से लबरेज होती हैं, और ये जो तन्हाई के गुनाह हैं, ये पब्लिक के सामने किए जाने वाले गुनाह से ज़्यादा ख़तरनाक है। आइए एक हदीस आपको सुनाता हूँ, ज़रा कान के साथ साथ दिल के पर्दे खोल करके इस हदीस को सुनिएगा। इमाम इब्ने माजा रहमतुल्लाह अलैह किताब उज़्ज़ोहद के अंदर ये हदीस लाए हैं, और हदीस के रावी अल्लाह के नबी के बड़े मशहूर सहाबी हज़रत सौबान रज़ी अल्लाह ताला कहते हैं, मैंने अल्लाह के नबी को फरमाते हुए सुना, लआलमन्ना क़वामन मिन उम्मती यातून यौमल क़ियामति अमसाल जिबाल तिहामत बीज़न। फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी को मैंने ये फरमाते हुए सुना कि मैं अपनी उम्मत के कुछ ऐसे लोगों को जानता हूँ जो कयामत के दिन पहाड़ों के बराबर नेकियाँ लेकर के आएंगे। तिहामा की पहाड़ियाँ, जो बड़ी ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ थी, नबी ने फरमाया तिहामा की पहाड़ियों के बराबर। अब जाहिर सी बात है, पहाड़ का वज़न नहीं किया जा सकता, यानी अनकाउंटेबल, अनवैल्यूएबल नेकियाँ लेकर के आएंगे, बहुत सारी नेकियाँ लेकर के आएंगे। فَيَجْعَلُهَا اللَّهُ هَبَاءً مَنْسُورًا, लेकिन अल्लाह ताला उनकी भारी भरकम नेकियों को ज़ीरो कर देगा, उड़ा देगा, गर्द गुबार की तरह बना देगा, डस्ट की तरह बना देगा। वो करोड़ों की नेकी लेकर के आए थे, अल्लाह ने ज़ीरो बना दिया। जाहिर सी बात है, डरने की बात है कि नहीं? रोज़ा है, नमाज है, ज़कात है, हज है, यही तो इंसान की पूंजी है भाई। इंसान दुनिया में नेकी कर रहा है अल्लाह को राज़ी करने के लिए, कयामत के दिन नजात पाने के लिए, और सब बर्बाद हो जाए। इंसान एक करोड़ से, एक मिलियन से, एक बिलियन से जीरो पर आ जाए, दुनिया के कारोबार में अगर ऐसा हो जाए तो इंसान लुट जाता है। या तो कयामत के दिन की बात हो रही है, अल्लाह की बारगाह की बात हो रही है। हजरत सौबान कहते हैं, मैंने कहा अल्लाह के नबी, वो कौन लोग होंगे, ज़रा आप खोल करके बता दीजिए। सिवुम लना व जल्लिहिम लना, ऐ अल्लाह के नबी, खोल खोल करके बयान कर दीजिए। अल्ला नकूना मिनहुम, ताकि हम उनके जैसे न हो जाएं। अब जरा नबी ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए वो जरा गौर से सुनना। नबी अकरम फरमाते हैं, अमा इन्नहुम इख्वानुकुम व मिन जिल्दतिकुम, ऐ सौबान, वो तुम्हारे ही भाई होंगे, वो तुम्हारी ही नस्ल से होंगे, वो मुसलमान होंगे, कलमा पढ़ने वाले होंगे। युसल्लून कमा तुसल्लून, तुम जैसे नमाज पढ़ते हो वो भी नमाज पढ़ेंगे। व याखुज़ून मिनल लैल कमा ताखुज़ून, वो रात को भी नेकी करेंगे, तहज्जुद पढ़ेंगे जैसे तुम पढ़ते हो। तब फिर नेकी करेंगे, तहज्जुद पढ़ेंगे, अब और क्या चाहिए? वलाकिन्नहुम इज़ा खलौ बिमहारिमिल्लाहि इंतहकूहा, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, बस एक कमी उनके अंदर होगी कि जब तन्हाई में जाएंगे, अकेले में जाएंगे, तो अल्लाह के हराम काम करेंगे, नाजायज़ काम करेंगे, गुनाह के काम करेंगे।
उनकी तन्हाइयाँ गुनाहों से भरी होंगी, वो तन्हाई में गलत काम करेंगे, जब कोई देखने वाला नहीं तब गलत काम करेंगे। काश जब कोई देखने वाला नहीं था तो उनके दिलो दिमाग में ये ख्याल होता कि कोई देखे या ना देखे अल्लाह देख रहा है, अगर ये ख्याल होता तो वो गलत काम ना करते। और यही ख्याल था। हज़रत उमर फ़ारूक के दौर का बड़ा मशहूर वाक़िया है, किताबों में आपने पढ़ा भी होगा बचपन में। हज़रत उमर रात को गश्त करने जा रहे हैं और किसी मकान से एक माँ की आवाज़ आती है जो अपनी बेटी से कह रही है, बेटी उड़ जा ज़रा सा दूध में तू पानी मिला दे, सुबह हमें दूध बेचने जाना है मार्केट में, तो उठ करके दूध में पानी मिला दे। बेटी जवाब देती है, अम्मी जान अमीरुल मोमिनीन का हुक्म नहीं सुना आपने, अमीरुल मोमिनीन का ऑर्डर नहीं सुना कि दूध में पानी मिलाना इस्लामी हुकूमत के अंदर क्राइम है, जुर्म है, सज़ा मिलेगी। माँ कहती है, बेटी अमीरुल मोमिनीन आराम से अपने घर में होंगे, रात का सन्नाटा या आखिरी पहर है, यहाँ कौन से अमीरुल मोमिनीन बैठे हैं जो हमें दूध में पानी मिलाते हुए देख रहे हैं, तो उठ के जल्दी से दूध में पानी मिला दे, हम क्यों अमीरुल मोमिनीन के चक्कर में अपना नुकसान करें। अब बेटी का जवाब सुनो, कहती है, अम्मी जान अमीरुल मोमिनीन उमर तो नहीं देख रहे हैं, वलाकिन रब उमर यराना, लेकिन उमर का रब तो हमें देख रहा है। उमर नहीं देख रहे हैं तो क्या हुआ, उमर का रब तो देख रहा है, उमर के पास चलो बच जाएंगे, रब के पास जाके क्या करेंगे। बेटी का ये तक्वा भरा जुमला, ईमान भरा जुमला, खशियत भरा जुमला सुन करके माँ खामोश हो गई और उमर फ़ारूक ने उस बेटी को अपने घर की बहू बनाने का इरादा किया और बहू बना भी लिया। ये होता है अल्लाह का डर, और ये होता है ये एहसास कि कोई देखे या ना देखे अल्लाह देखे। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला ने एक मरतबा मदीना के बाहर सफ़र पे जा रहे थे, ये अलमोजमुल कबीर लित्तबरानी और सोनन बैहक़ी के अंदर ये रिवायत मौजूद है और अल्लामा अलबानी ने इसको हसन करार दिया है, सही रिवायत है, मोतबर रवायत। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर जा रहे हैं, रमज़ान का महीना है गालिबन, तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला ने देखा कि एक नौजवान है, माफ़ कीजिए रमज़ान का महीना नहीं था, गलती से मेरे मुँह से निकल गया, वो एक उन्होंने ग़ुलाम को देखा कि वो सहरा में अपनी बकरियों को लेके जा रहा है चराने के लिए। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर ने उसको बुलाया, कहा इधर आओ, दस्तरखान खोला, कुछ खा रहे थे, कहा आओ तुम भी खा लो। तो उसने कहा कि नहीं मैं रोज़ा हूँ। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर ने कहा कि कमाल है, इतनी गर्मी का मौसम है और तुम बकरी चराने के लिए निकले हो, मेहनत का काम है और तुम रोज़ा हो। तो उसने कहा कि हाँ फुर्सत का टाइम है, खाली औकात में सोच रहा हूँ कि रोज़े के हालत में मेरे अय्याम गुजर जाए। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर उस ग़ुलाम के तकवे से बड़ा मुतासर हुई, कहा अच्छा, उसका इम्तिहान लेने के लिए उससे कहा कि अच्छा काम करो, तुम्हारे पास इतनी सारी बकरियाँ हैं, एक बकरी मुझे दे दो, मैं तुम्हें कीमत भी दे देता हूँ और फिर इस बकरी को ज़बा करके इसका गोश्त भी दे देता हूँ, तुम इफ्तार में खा लेना, तुम्हारा डबल फ़ायदा हो जाएगा, और मालिक तुम्हारा पूछेगा तो कह देना कि भाई भेड़िया खा गया, तो कौन तुमसे हिसाब लेने जाएगा, बहुत से भेड़िए घूमते रहते हैं सहराओं के अंदर। तो उस ग़ुलाम ने फौरन पीछे हटा और उसने कहा फ़ाइनल्लाह, अरे हज़रत जनाब मोहतरम, मालिक को तो जवाब दे दूंगा, अल्लाह को क्या जवाब दूंगा, फाइन अल्लाह, अल्लाह कहाँ चला गया, अल्लाह को क्या कहूँगा। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर के बदन पे कपकपी तारी हो गई। उस गुलाम, जाहिर सी बात है कोई पढ़ा लिखा आदमी तो नहीं, तो गुलाम था, लेकिन उसका ईमान देखो, उसने आसमान की तरफ ऐसे उंगली करके कहा था फाइन अल्लाह, अल्लाह कहाँ गया, अल्लाह को क्या जवाब दूंगा। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर बार बार उसका ये जुमला दोहराते रहे और मदीना पहुँचे और उस ग़ुलाम का पता लगवाया और उसके मालिक को बुला करके कीमत अदा करके ग़ुलाम को आज़ाद कराया और फिर ग़ुलाम को बुला करके कहा कि तेरे इस एक जुमले ने आज तुझे ग़ुलामी से आज़ाद किया कि अल्लाह कहाँ चला गया, और यही जुमला इंशाअल्लाह तुझे क़यामत के दिन भी बचाया। तो ये होता है अल्लाह का डर और ये होता है अल्लाह का एहसास, और ये एहसास अगर पैदा हो जाए मेरे भाइयों तो इंसान गलत काम के करीब नहीं जाएगा। अब आइए हम अपनी तकरीर के आखिरी पड़ाव की तरफ आते हैं। टॉपिक है अल्लाह देख रहा है
और मैंने ये बताया कि अल्लाह देख रहा है, ये ज़हनियत जब तक आदमी के अंदर पैदा नहीं होगी ना तो इंसान नमाज सही तरीके से पढ़ेगा, ना गुनाहों से बचेगा, ना आदमी गलत कामों से बचेगा। अब बहुत बड़ा सवाल ये है कि ये चीज़ हमारे अंदर पैदा कैसे हो, ये ख्याल हमारे अंदर पैदा कैसे हो, ये सोच अपने अंदर हम कैसे जनरेट करें कि अल्लाह देख रहा है। तो इसके लिए जो सबसे पहला काम हमें और आपको करना है वो ये करना है कि हमें अल्लाह ताला को जानना है। जितना हम अल्लाह को जानेंगे कुरान और हदीस की रोशनी में उतना ये सोच हमारे अंदर डेवलप होगी। अल्लाह ने कहा ना कुरान में, इन्नमा यक्षल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह के बंदों में अल्लाह से वही डरते हैं जो उलमा होते हैं। यहाँ उलमा से मुराद क्या है? जितना जो अल्लाह को जाने, अल्लाह को जानने वाला वो उलमा में है। यहाँ उलमा से मुराद वो खास टर्म नहीं है दुनिया के डिग्री याफ्ता उलमा, बस वही अल्लाह से डरते बाकी कोई नहीं डरता, नहीं। जितना जो अल्लाह की सिफात और अल्लाह की ज़ात के बारे में जानेगा उतना अल्लाह से वो डरेगा। इसीलिए आप देखिए हज़रत लुकमान अपने बेटे से क्या कहते हैं, या बुनैया इन्नहा इन तकु मिसकाल हब्बतिन मिन खरदलिन फतकुन फी सखरतिन औ फिस समावाति औ फिल अर्द याति बिहल्लाह। मेरे बच्चे याद रख, अगर एक राई के दाने के बराबर भी तेरे पास कोई चीज़ होगी, ज़मीन में कहीं होगी, आसमान में कहीं होगी, किसी चट्टान के नीचे छिपी होगी, याति बिहल्लाह, अल्लाह ताला उस बारीक से बारीक चीज़ को भी सामने ले आएगा। ये होती है अल्लाह, अल्लाह की सिफत, ये है अल्लाह की सिफत। इसको अगर आदमी जानेगा तो ऑटोमेटिक मेरे भाइयों वो अल्लाह से डरने लगेगा और ये सोच उसके अंदर पैदा हो जाएगी अल्लाह देख रहा है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचाजाद भाई और हज़रत अब्बास के साहबजादे अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास से कहते हैं, सवारी पर बैठे हुए अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास पीछे, अल्लाह के नबी आके हैं, अल्लाह के नबी कहते हैं, एहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़का, मेरे बच्चे तू अल्लाह की ही, अल्लाह के शरीयत की और अल्लाह के कानून की हिफाजत कर, हमेशा अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा। यानी तुझे ये एहसास रहे कि अल्लाह की तेरे ऊपर नज़र है तो अल्लाह ताला ऑटोमेटिक तेरी हिफाजत करेगा। हज़रत खौला का वाकया याद कीजिए, कुरान करीम में अल्लाह ने बयान किया। ये वही औरत है जिनके शौहर ने उनसे ज़िहार कर लिया था और जिन्होंने आकर के बड़ी देर तक अल्लाह के नबी से रिक्वेस्ट की थी कि अल्लाह के नबी कोई तो हल निकाल दीजिए, मेरे शौहर ने मुझसे ज़िहार कर लिया है और लोग ये फतवा दे रहे हैं कि शौहर मेरे ऊपर हराम और मैं अपने शौहर के ऊपर हराम, कोई रास्ता निकाल दीजिए, छोटे छोटे बच्चे कहाँ जाऊँगी मैं। नबी ने कहा कोई रास्ता नहीं है, तुम हराम हो चुकी अपने शौहर के लिए। अब वो अल्लाह की बंदी अल्लाह की बारगाह में आती है और अल्लाह की बारगाह में आके सजदा करती है और अल्लाह की बारगाह में आके गिड़गिड़ाती है, अल्लाह कुरान की आयतें नाजिल कर देता है और मसला तब्दील कर देता है उस औरत के गिड़गिड़ाने की वजह से। अल्लाह ने कुरान के 28वें पारे की आयत नाजिल कर दी सूरह मुजादला की, قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها, ऐ नबी अल्लाह ने उस औरत की, उस खातून की आवाज़ को सुन लिया जो आपसे बहस कर रही थी, झगड़ा कर रही थी, डिबेट कर रही थी। वल्लाहु यस्मउ तहावुरकुमा, और अल्लाह ताला आप दोनों की गुफ्तगू को सुन रहा था। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला ना कहती है, बुखारी की रिवायत है, कहती है कि वो लड़ने वाली जब आई तो मैं घर में मौजूद थी, घर के कोने में थी, मैं उस औरत की आवाज़ नहीं सुन सकी, लेकिन सातों आसमान के ऊपर मेरा रब जो अपने अर्श पर मुस्तवी है, मेरे रब ने उस औरत की पूरी आवाज़ सुनी, पूरी बात सुनी। और अल्लाह खुद कह रहा है कद समी अल्लाह कौल अल्लती, अल्लाह ने उस औरत की आवाज़ को सुन लिया, ऐ नबी जो आपसे आकर के बहस कर रही थी। तो अल्लाह की सिफात के बारे में जानो, अल्लाह की ज़ात के बारे में जानो, जितना जानोगे उतनी ये सोच आपके अंदर डेवलप होगी कि अल्लाह देख रहा है। और दूसरा जो तरीका है इस सोच को डेवलप करने का कि अल्लाह देख रहा है, जो दूसरा तरीका है वो ये कि हमें और आपको इस बात पर भी ईमान रखना चाहिए और इस बात का एहसास होना चाहिए कि कयामत के दिन हमारी हरकतों की गवाही हमारे आज़ाए बदन भी देंगे, हमारे पार्ट्स ऑफ बॉडी देंगे, हमारा हाथ, हमारे पैर गवाही देंगे। अल्लाह ने फरमाया सूरह हामिम सजदा के अंदर, हत्ता इज़ा मा जाऊहा شهد عليهم سمعهم وابصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون
قیامت کے دن تم جب اللہ کی بارگاہ میں آؤ گے تمہارے چمڑے تمہارے خلاف گواہی دیں گے, تمہارے ہاتھ تمہارے خلاف گواہی دیں گے, تمہاری آنکھیں تمہارے خلاف گواہی دیں گی, تمہارے کان تمہارے خلاف گواہی دیں گے. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا, انسان اپنے چمڑی سے کہے گا, اپنی اسکن سے کہے گا, تو میرے خلاف کیوں بول رہی ہے؟ تو چمڑی کہے گی قالوا انتقن الله الذي انتق كل شيء, چمڑی بولے گی انسان کی اسکن بولے گی کہ جس اللہ نے تجھے بولنا سکھایا اسی اللہ نے آج ہمیں بولنا سکھایا. تو اس بات پر بھی ایمان ہونا چاہیے کہ ہمارے پارٹس آف باڈی یہ گواہی دیں گے. اسی لیے اللہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 65 کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وارجلہم بما کانوا یکسبون, آج ہم ان کی زبان پر مہر لگا دیں گے. آج زبان نہیں بولے گی, آج ہاتھ بولے گا, آج پیر بولے گا. ہاتھ بتائے گا کیا کیا تو نے غلط کام کی ہاتھوں سے, پیر بولے گا تو نے پیر سے کیا کیا غلط کام. تو یہ احساس میرے بھائیوں ہمیں اور آپ کو اپنے اندر پیدا کرنا پڑے گا کہ اعضائے بدن ہمارے گواہی دیں گے. اور یہی نہیں, ہم جہاں رہتے ہیں, جہاں غلط کام کرتے, جس کمرے میں کرتے ہیں, جس سرزمین پر کرتے ہیں, وہ زمین بھی قیامت کے دن بولے گی. اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا, زمین اپنی خبریں دے گی, زمین بات کرے گی, زمین بولے گی. بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا, کیونکہ زمین کو اللہ تعالیٰ حکم دے گا, اللہ کے حکم سے زمین بولے گی. جس دھرتی پر, جس سرزمین پر ہم نے غلط کام کیا ہوگا, وہ سرزمین گواہی دے گی کہ ہاں اے اللہ اس نے یہاں پر یہ پاپ کیا تھا. تو یہ بات یاد رکھیں اور اس کا احساس ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھیں کہ زمین بھی ہمارے خلاف گواہی دے گی. اور ایک آخری چیز, اگر ہم یہ سوچ اپنے اندر ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں کہ اللہ ہم کو دیکھ رہا ہے, یہ ذہنیت اور یہ سوچ ہم اپنے اندر پیدا کرنا چاہتے ہیں, تو ایک کام ہمیں اور آپ کو اور کرنا پڑے گا, اللہ تعالیٰ کی عبادت کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کرنا پڑے گا. جتنا آدمی اللہ کی کثرت سے عبادت کرے گا, اتنی گناہوں سے نفرت آٹومیٹک اس کے ذہن اور دماغ میں ڈیولپ ہو. بہت مشہور واقعہ ہے, بنی اسرائیل کے ایک آدمی نے 99 لوگوں کا مرڈر کیا تھا, اور 99 لوگوں کا مرڈر کرنے کے بعد, 99 لوگوں کو قتل کرنے کے بعد اس کے ذہن میں ایک خیال آیا کہ اب میں توبہ کر لوں. تو توبہ میں کیسے کروں, یہ پتہ لگانے کے لیے اس نے پوچھا کہ روئے زمین میں سب سے بڑا عالم کون ہے. تو کسی نے کہا کہ فلاں کے پاس چلے جاؤ. وہ گیا فلاں کے پاس. اب فلاں صاحب جو تھے وہ عالم نہیں تھے, لیکن راہب تھے. راہب کہتے عیسائیوں کے ان لوگوں کو جو بہت عابد ہوتے تھے, بہت عبادت گزار ہوتے تھے, بہت اللہ کو یاد کرتے تھے, ان کو راہب کہا جاتا ہے. تو وہ جو ڈاکو تھا 99 لوگوں کا قتل کرنے والا قاتل, اس کو کسی نے پتہ بتا دیا راہب کا, اور اس نے جا کر کے اس راہب سے کہا کہ جناب میں نے 99 لوگوں کا قتل کیا اور میں توبہ کرنا چاہتا ہوں. تو راہب چونکہ اللہ کا بہت زیادہ عبادت گزار بندہ تھا, اور عبادت کی کثرت نے اس کے دل میں گناہوں کی نفرت پیدا کر دی, تو اس نے کہا کہ بھائی تم توبہ کیسے کر سکتے ہو, 99 بے قصور لوگوں کی ہتیا کر کے ان کا خون اپنی گردن میں لے کے تم آؤ توبہ کر لیں, بھاگ جاؤ یہاں سے, تمہاری توبہ وا نہیں ہوگی کچھ. تو ڈاکو کو غصہ آیا, قاتل کو غصہ آیا, اس نے اس راہب کو بھی قتل کر دیا. لمبا واقعہ ہے, لمبی حدیث میں, ادھر تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. بتانا یہ مقصود ہے صرف کہ یہاں اس راہب نے جو یہ کہا کہ تمہاری توبہ قبول نہیں ہوگی, کیوں کہا؟ غلط کہا, لیکن کیوں کہا؟ اس لیے کہا کہ کثرت عبادت نے اس کے ذہن و دماغ میں یہ خیال پیدا کر دیا کہ گناہ بہت خراب چیز ہے, قتل کرنا بہت خراب چیز ہے. تو آدمی اللہ کی جتنی زیادہ عبادت کرے گا, اتنا زیادہ اس کے ذہن و دماغ میں یہ خیال پیدا ہوگا کہ مجھے غلط کام نہیں کرنا چاہیے. تو میرے بھائیوں, یہ چند اہم باتیں تھیں, اللہ دیکھ رہا ہے اس موضوع کے تعلق سے. میں امید کرتا ہوں رمضان کے اس مبارک مہینے میں اور اس کے آخری عشرے میں اور اس مبارک طاق رات میں جس میں ہم قدر کی راتوں رات کو تلاش کر رہے ہیں, اللہ تعالی ہمیں سچی توبہ کرنے کی توفیق دے. ہم دعا کرتے ہیں اللہ سے, اللہ تعالی ہم سب کو یہ احساس اپنے ذہن و دماغ میں پیدا کرنے کی توفیق دے کہ کوئی دیکھے یا نہ دیکھے اللہ دیکھ رہا ہے.
रब्बुल आलमीन हमारी जो भी नेकियां हम कर रहे हैं नमाज की शक्ल में, तरावी की शक्ल में, रोज़े की शक्ल में, अल्लाह उसको कबूल फरमाए। अल्लाह इस लॉकडाउन के पीरियड में हमारे जो मजबूर भाई हैं जिनके घरों में अनाज की और खाने पीने की किल्लत है, अल्लाह ताला हमें उनकी मदद करने की तौफीक दे और उन भाइयों का हामियों नासिर बन जाए। रब्बुल आलमीन उन मज़दूरों का मददगार बन जाए जो अपने घरों के लिए बेचारे अपने सर पर कफन बांध करके निकले हैं, कोई पैदल निकला है, कोई जानवरों की तरह ट्रकों में ठूस करके निकला है। रब्बुल आलमीन उन तमाम लोगों को सही सालिम उनके घरों तक पहुंचा दे। रब्बुल आलमीन हमारे मुल्क को और सारी इंसानियत को इस बला से, इस वायरस से जल्द नजात अता फरमाए। अल्लाह हमारे मुल्क का कारोबार और मईशत को फिर से बहाल कर दे। अल्लाह हमारी रोज़ी रोटी में बरकत अता फरमाए। जो हमें बीमार हैं अल्लाह सबको शफा कामिल अजर अता फरमाए। जब तक हम दुनिया में ज़िंदा रहें, इस्लाम पर ज़िंदा रहें और खात्मा हम सबका ईमान पर हो, आमीन। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।